हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है तिरपान रिसर्च सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं द नीच एंड ऑर्गेनिज्म, देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर। इन अ नेचर मेनी स्पेसिस ऑक्युपाय द असम हैबिटेट बट देयर परफॉर्म डिफरेंट फंक्शन, देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर। देयर फंक्शनलिटी कैरेक्टर ऑफ द स्पीसीज इज द हैबिटेट्स इज रेफर टू बी नीच, एंड विच द हैबिटेट ऑफ अ स्पीसीज लाइक इट्स अ एड्रेस, देयर इज कॉल्ड टू द एड्रेस। वेयर इट्स अ लीव्स, that is called to address, and niche as can be thought there of air the profession is activity and response specific to the species. The term of niche means to the sum of all the activity and the relationship of a species by their which it's use the resource and in the habitat that survive and reproduction. That is the most important for here. A niche is a unique for the species, and which maybe species may share the same habitat, and no two species is habitat can have to same niches. This is because if the two species occupy the same niche, they will be complete with the one another until one they are displaced. For example, different species of insect may be pests of the same plant, but there can be coexist as their feed and different part of the same plant. That it is because there is a niche is very different. Here show in this diagram, there is the most important diagram, the ecological niche of human beings. There is a clear show for there, the center of the human, there is a eating to all living thing. There is a most important diagram here. There are diagrams. Another such example is the vegetation of forest. The forest can support a large number of plant species and they occupy different niches. The taller trees and the short trees is a shrub, is the bushes and the grasses. Their height vary and there is a difference in the requirement for the sunlight and nutrition, and so there can all just survive up together. There is the most important here, and show in this picture. Here show the different types of insect living in the same planted as here. There is the smooth and larva and lettuce bug here. And the next here, there is the other spontines and the leaf of minors. A root is a feeding white is gob. There is the most important different species of insect feeding on different part of the same plant. There is the most important diagram here. There is also another example of certification and tropical rainforest is a forest ecosystem. The most important source available in the niche of the animals are food and shelter. Well, the case of plant, there are a moisture and nutrition is a phosphorus and nitrogen. There is the most important diagram here show the certification of tropical rainforest. दोस्तों यहाँ पर अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है निकेत और जीव। देखिए निच क्या होती है, इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात रहता है, क्योंकि आपको पता है ये अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं प्रकृति में कई जातियां स्पीसी एक ही विशेष आवास में रहते हैं, ठीक है, लेकिन उनके कार्य अलग अलग होते हैं। किसी एक जाति द्वारा अपने आवास में किए जाने वाले क्रियाकलाप अविलक्षण सामान्य एवं सामूहिक आवास का निकेतन कहा जाता है। यानी जो भी हम क्रियाविधि करते हैं अपने आसपास रह के, उसे ही निकेतन कहते हैं, उसे ही निच कहते हैं। तो साधारण शब्दों में आप समझ सकते हो कि अपने आवास में किए जाने वाले क्रियाकलाप और अविलक्षण सामान्य और सामाहिक जो है सामाजिक आवास को निकेतन कहा जाता है। यद्यपि जातियों का जो है अगर देखा जाए, आवास एक प्रकार से उसका पता कहलाता है, यानी एक तरह से वो एड्रेस कहलाता है जहाँ पर वो जीव जंतु रहता है, जहाँ वह वास करता है, ठीक है। निकेतन का उसकी दक्षता यानी प्रोफेशन समझा जा सकता है, अर्थात उस जाति विशेष के समस्त गतिविधियाँ और अनुक्रियाएँ जो निकेतन शब्द का तर्पत्य है। देखिए यहाँ पर अगर हम सब बातों को देखें तो निकेतन शब्द का तर्पत यही रहता है क्लियर शब्दों में कि एक जाति जो है विशेष की सभी गतिविधियों और संबंधों का कुल योग, जिसके द्वारा वह जाति अपने जीवन यापन यानी अतिजीवित और जनन के लिए आवास के संसाधन का उपयोग करता है, उसी को निकेतन कहते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, आवास। यानी सिंपल सी भाषा में देखा जाए तो देखिए कोई जीव जो होता है कहीं रहता है, वहाँ पर हर तरह की गतिविधियाँ करता है, चाहे वो भोजन हो, चाहे वो किसी प्रकार का हो, अवशिष्ट त्यागने की हो, कुछ भी हो, सारी गतिविधियाँ जितनी भी गतिविधियाँ होती है सारे गतिविधियों के कुल योग को ही हम निच कहते हैं। यानी ये बहुत ही आसान शब्दों में हो सकता है, और साथ में उसके लिए सारी संसाधन है जो है उचित मात्रा में उपलब्ध हो, ठीक है। जैसे मैंने अभी कुछ पहले ही आपको बताया था कि इंसान कुछ साल पहले बिना लाइट के रह सकता था,
और रहता भी था, आज भी रह सकता है, लेकिन भोजन के बिना नहीं रह सकता है। ये बात शायद बड़े बड़े नेताओं को समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि आए दिन यहाँ पर जो है महंगाई बढ़ रही है, और बढ़ने से क्या हुआ है, आम गरीबों का रीढ़ की हड्डी टूट रही है, उनकी कमाई बहुत कम है, लेकिन महंगाई जो है सर के ऊपर तांडव कर रहा है। लेकिन वो क्या कर रहे हैं, बिजली फ्री कर दे रहे हैं, पानी फ्री कर रहे हैं, कहते हैं कि बस किराया फ्री कर रहे हैं, हर तरह की चीज़ों पर लालच लोगों को दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं, एक कुर्सी प्राप्त करने के लिए, लेकिन उनको ये नहीं पता है और लोगों को भी ये बात समझ नहीं है कि जितना भी ये फ्री कर रहे हैं, सारे के सारे जो पैसा उसको आना चाहिए वो सारे के सारे जो है खाने पीने वाले वस्तुओं पे डाल रहे हैं। तो इसकी वजह से जो है साग सब्जियां हो या फल फ्रूट हो, चाहे आपका दलहन चीज़ें हो, सब जो है महंगे पे महंगा होता जा रहा है। दिन प्रतिदिन महंगाई जो है आम गरीबों के कमर तोड़ रहा है। कहते हैं इसका प्रभाव बड़े लोगों को तो नहीं पड़ेगा, लेकिन आम गरीबों पर पड़ेगा। कहते हैं यहाँ जीव जंतु भी उसी कंडीशन में जीना पसंद करते हैं जहाँ उनका हर चीज़ की व्यवस्था हो। अगर मान लीजिए ऐसा सिस्टम रहा तो शायद लोग यहाँ से जो शहरों में सर्वाइव करने आते हैं या काम धंधा की तलाश में आते हैं, शायद वो माइग्रेट करना छोड़ दें और अपने ही गांव में अपने ही खेतों में कर करके अपना ही पेट भरते रहेंगे। फिर दुनिया का जो है बैलेंस ही बिगड़ जाएगा सारा। तो ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बड़े बड़े लोगों को भी समझना चाहिए, जो नेता लोग होते हैं उनको भी समझना चाहिए कि भाई जिस चीज़ विभाग को मैं फ्री कर रहा हूँ, क्या उस विभाग के व्यक्ति क्या भूखे थोड़ी मरते हैं। ये आपको भी सोचना चाहिए कि मान लीजिए अगर बिजली विभाग के जितने भी कर्मचारी हैं अगर बिजली फ्री कर दिया जाए, कहते हैं कम से कम एक बार भी अगर 10 लाख परिवार को भी बिजली फ्री होता है तो समझ लीजिए एक ही रुपया का जोइएगा तो 10 लाख का सरकार को घाटा होती है, और 10 लाख की पूर्ति करने के लिए वो खाने पीने की चीज़ों को जो है बढ़ा देगा। तो ये आपको समझने वाली बात है। देखिए यहाँ पर अगर हम नीच की बातें करें तो नीच भी वही होती है जहाँ पर सभी चीज़ों को उपलब्धता हो। अगर ये उपलब्धता नहीं रहेगी, खाने पीने की वस्तु सही रेट पे नहीं मिलेगा, आपको पता है कि दूध भी इतना आज हाई रेट पे चला गया है जहाँ पर एक आम जो है माता पिता को अपने बच्चों को पिलाना शायद संभव ही नहीं है, और वो लाते भी हैं पिलाने के लिए तो उसमें कहते हैं कई तरह की मिलावटें होती हैं। तो कहते हैं क्यों मिलावट हो रही है, महंगाई बढ़ रही है, लोगों की आवश्यकताएं बढ़ रही है, जनसंख्या बढ़ रही है, तो ये सारे कारण आज के समय में बन गया है। तभी कहते हैं दोस्तों कि आज के समय में समझदार बनिए, क्योंकि हमारा देश जो है लोकतांत्रिक देश है और हम जितना समझदार बनेंगे उतना हमारा देश जो है सुचारू रूप से और ढंग से चलेगा। कहते हैं अगर आप यहाँ इकोनॉमिक्स ग्रोथ दिखा रहे हो तो इसकी वास्तविकता नहीं है, ये मैं आज क्लियर कह रहा हूँ। आने वाला समय में देखना, अगर किसी और की सरकार बनेगी तो उनका जो है वो झूठा साबित कर देंगे, ठीक है, कि उनका इकोनॉमिक्स ग्रोथ कुछ भी नहीं था। अगर इकोनॉमिक्स ग्रोथ होती तो इतनी महंगाई नहीं देखने को मिलता, क्योंकि मैंने भी पढ़ा है जाना है कि ऐसा नहीं होता है। कहते किसी भी देश की तभी सुचारू रूप से चल सकता है अगर वहाँ महंगाई पे और बेरोजगारी पे कंट्रोल पा लिया जाए, लेकिन कहते हैं भारत में तो ऐसा कुछ भी नहीं है, न महंगाई पे कंट्रोल हो रहा है और न बेरोजगारी का कंट्रोल हो रहा है। तो कैसे हमारा इकोनॉमिक्स ग्रोथ जो है बढ़ गया है, शायद मुझे समझ तो आ ही नहीं रहा, ठीक है। चलिए ये बात तो था जो सच्चाई है, जिसको आपको अभी अमल करने की बात है और समझने की बात रही। आगे कहते हैं इसमें कि आपने तो यहाँ समझ ही लिया होगा कि निकेतन क्या है। निकेतन आप फिर से मैं बता देता हूँ एक बार और कि निकेतन का अर्थ वही होता है जहाँ पर किसी भी जीव के लिए सारे संसाधन उचित मात्रा में उपलब्ध हो और आसानी से वो सर्वाइव कर सके, यानी उनके जीवन यापन के लिए सारे चीज़ें उपस्थित हो, उसी को निच का नाम दिया गया है, उसी को आवास कहा गया है। कहते हैं निकेतन प्रत्येक जाति के लिए एक अनूठा होता है, क्योंकि वो वहाँ पर सर्वाइव करता है, जबकि अनेक जातियाँ मिलजुल कर एक ही प्रकार के आवास में रह सकते हैं। किसी एक आवास में दो स्पीशीज का निकेतन या एक ईसा नहीं हो सकता है, क्योंकि यदि दो जातियाँ एक ही निकेतन में रहेगा तो एक दूसरे के साथ तब तक समझता करेगा जब तक कि वो नियम से एक वहाँ से हट ना जाए। तो ये तो हमेशा संघर्ष रहा ही है कि देखिए कोई भी घर में कहते हैं दो व्यक्ति नहीं रह सकते हैं, परिवार पूरा दो व्यक्तियों का परिवार नहीं रह सकते, क्योंकि उसमें खटपट होता रहता है। तो वही बात यहाँ नीच पे भी आती है, जीव जंतु में भी आती है, विस्थापित न हो जाए, क्योंकि विस्थापित जब तक नहीं होता है, एक वहाँ से नहीं हटता है, तब तक जो है जीवन सुचारू रूप से चलाना शायद संभव नहीं होता है। उदाहरण के लिए अगर कीटों की विभिन्न जातियों एक ही पौधे के नाशक पोष्ट हो सकते हैं, लेकिन कि वह पौधे के अलग अलग भाग को खाते हैं, इसलिए साथ साथ रह सकते हैं, ठीक है। ये देखिए ये इंपॉर्टेंट बात रहती है कि अगर एक पेड़ पे, जैसे कि हम एग्जाम्पल भी
देखेंगे कि एक पेड़ पे कई जीव रहते हैं। अगर मान लीजिए वो जीव एक ही चीज़ को खाते हैं तो उनको सर्वाइव करना शायद मुश्किल पड़ जाएगा, लेकिन अगर वही जीव अगर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को खाते हैं तो एक ही पेड़ पे कई जीव आवास कर सकते हैं। यहाँ पर एक डायग्राम दिखाया गया है जो कि अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आपके समक्ष मानव का जो है परिस्थिति तंत्र यानी नीचे दिखाया गया है। देखिए मानव सेंटर में है, उसके बाद उस सारे जीव जंतु को जो है भोजन कर सकता है, सारे जीव जंतु पे आश्रय हो सकता है। तो इंसान सबसे बीच में है और इंसान जो है सभी जीवों को जो है भक्षण कर सकता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम आपके समक्ष प्रस्तुत था। देखिए यहाँ पर दूसरा डायग्राम जिसकी हम बात कर रहे थे, एक पौधा है और एक पौधे में देखिए कितने तरह के जीव जो है यहाँ पर अग्रसर है, क्योंकि आपको पता है सब जो है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को खा रहे हैं। कोई जड़ को खा रहा है तो कोई पत्तियों को खा रहा है, कोई फल को खा रहा है, कोई उसके जो है टहनियों को खा रहा है। तो इसलिए जो संभव हो गया है इसको सर्वाइव करना यहाँ पर। लेकिन मान लीजिए अगर एक ही चीज़ सब खाते तो शायद यहाँ सर्वाइव करना इनके लिए संभव नहीं था। अगर देखा जाए यहाँ पर तो वन की वनस्पति ऐसा दूसरा उदाहरण है। वन में अनेक पादप जातियाँ हो सकती है क्योंकि वह अलग अलग निकेतन में रहते हैं। लंबे वृक्ष, छोटे वृक्ष, झूप और झाड़ झाकड़ी हो सकती है। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात आ गया है कि देखिए अगर मान लीजिए वनों को हम बात करें तो यहाँ पर लंबे वृक्ष, छोटे वृक्ष और धूप जो झाड़ झाकड़ा और घासें आपको मिलेगी। उनकी ऊंचाई अलग अलग होती है और प्रकाश एवं पोषक पदार्थों की उनकी आवश्यकता भी भिन्न भिन्न होती है, इसलिए वे सभी एक साथ जीवित रह सकते हैं। क्योंकि वहाँ पर कंडीशन भी अलग अलग होती है इसलिए सभी जीव जो है यहाँ पर सर्वाइव कर सकते हैं। यहाँ पर एक डायग्राम से भी आप इस बात को समझने की कोशिश कर सकते हो कि यहाँ लघु वृक्ष दिखाया गया है, झाड़ियाँ शाख दिखाया गया है, जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन का स्तरण यहाँ वन पारितंत्र दिखाने की कोशिश किया गया है। यहाँ पर देखा जाए तो जो है प्राणी जंतु के निकेतन में पाए जाने वाले सबसे अधिक महत्वपूर्ण जो है संसाधन खाद्य और शरण है, जबकि पौधों में मामले में ये नमी और पोषक जो है फास्फोरस और नाइट्रोजन के लिए उपयुक्त होता है। तो कहते हैं हर एक जीव जंतु एक दूसरे पे जो है आश्रित होता है, क्योंकि ये जो है नीच की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात रहता है। तो यहाँ पर आपको क्लैरिटी आ चुकी होगी कि नीच जो होती है जो जीव जंतु आसपास होते हैं। हम इसमें मनुष्य को भी देखें कि जो मनुष्य के लिए आवश्यक चीज़ें होती है जो उनके लिए इंपॉर्टेंट है उसके बीच में ही मनुष्य रहना पसंद करता है। अगर वो कंडीशन ना मिले तो शायद मनुष्य वहाँ पर न रहे। पुरातन समय में भी ऐसा होता था और आज के समय में भी ऐसा ही होता है।